थैली ले आपण मुन्ना मुन्ना ते आपण थैली मुन्ना थैली भाई देवा भाई ने हमको शुरू से बहुत साथ दिया अल्हम्दुलिल्लाह। ये है इसके लिए हम है अल्हम्दुलिल्लाह। सही है। इस वक्त हम खड़े रहने की हिम्मत की ना, तो इन्होंने रात में 3:30 बजे में अपने लिए दरवाजा खोले और अपने जानवर लिए। तब अपने जानवर पूरे बीमार हालत में थे। सही है। अल्हम्दुलिल्लाह उस वक्त से एक पल भी साथ नहीं छोड़े। तो ये सारा क्रेडिट इन पे जाता है। सही है, बहुत अच्छा। किसकी तरफ से? टीम भिवंडी की तरफ से हम्म, भाई के लिए और देवा भाई के लिए भी दानिश भाई। बहुत मुबारक इनको। आमीन आमीन। आ जाओ ना भाई, आओ ना, अब भी आओ, आ जाओ रहमान भाई। हाँ भाई रहमान भाई वहीं रहेंगे। रिजवान आ जाओ, रिजवान। अरे है, हम हैं। रिजवान भाई, नहीं, नहीं। आसिम भाई, ओके ओके, नहीं नहीं नहीं, जाओ मैं बना रहा हूँ। अरे जाओ। एमएसके की जर्नी के साथ मैं अभी से नहीं जुड़ा हूँ, काफ़ी सालों पहले से हम लोग जुड़े हुए हैं। माशाल्लाह इनका सिम्बा बकरा जब हमारे पास खुलाई में था तभी से माशाल्लाह हमारे जुड़े हुए हैं। और देवानंद पाटिल के पास माशाल्लाह मैं आज से 3 साल पहले वीडियो बना के गया हूँ। और इनका मैं फ्रैंकली बोलना चाहूँगा, इनकी मेहनत तो मेरे को ग्रो होते हुए देखिए। मैं लोगों को एग्जाम्पल देना चाहूँगा कि जो यंगस्टर्स लोग हैं, जो बकरे का धंधे में आना चाहते हैं, जो ट्रेडिंग में आना चाहते हैं, जो पलाई में आना चाहते हैं, जिनको फार्म डालने का है कि मैं भी फार्म डालूंगा, यूट्यूबर बुलाऊंगा, वीडियो बनाऊंगा और फार्म हिट हो जाएगा, तो उसके पहले थोड़ा सा इन्वेस्टिगेट करना बहुत जरूरी है। इन्होंने पहले बकरे पलाई पे रखे, अपनी पलाई का एक्सपीरियंस लिए, वहाँ से फिर देवानंद भाई के पास बकरे पाले, वहाँ पर सीखे कि कैसा होता है, बीमारी कैसे सॉल्व होती है। उसके बाद में वहाँ पर सीखने के बाद में मॉर्टेलिटी भी होएगी, काफ़ी बकरे सही भी होएंगे, काफ़ी बकरे जिए भी होंगे। तो इन्होंने अपने आप को 2 से 3 साल दिया, तब जाके इन्होंने आज एमएस के एक फार्म खड़ा किया। सो डायरेक्ट बटन दबाते गाड़ी चालू नहीं होती है, उसके बाद उनको देना पड़ता है, फिर स्टार्ट होती है। तो इसके लिए थोड़ा सा इनके जैसा थोड़ा सीखो कि ये उनकी जर्नी जो है 3 साल इन्होंने प्रैक्टिस की और अब जाके फार्म खोला। तो प्लीज प्रैक्टिस करके फार्म खोलो, सिर्फ डायरेक्ट मत खोलो, आपको नुकसान है। और ये एग्जाम्पल है सभी के लिए। तो ये सामने खड़े एग्जाम्पल, और इनको संभालने वाले देवानंद पाटिल माशाल्लाह साथ में खड़े। और इनकी जर्नी में क्या बोलूं, हैट्स ऑफ। इन्होंने ये नॉर्मली बकरों की लाइन लोगों के अंदर रहता है कि भाई ये मुस्लिम कैटेगरी में है जहाँ कुर्बानी के बकरे, लेकिन इन्होंने उस लाइन को शौक से किया। और खास करके इनका मेन इनके साथ में नहीं है, इनकी वाइफ जो अभी शायद पीछे कहीं पर है, उन्होंने इनको खड़ा किया। और साथ में मिलके ये जो हस्बैंड वाइफ ने ये सेटअप खड़ा किया, देवानंद पाटिल, कहीं आपने नाम इतना नहीं सुना होगा, लेकिन मैंने जहाँ तक सुना हो माशाल्लाह इनकी मेहनत से ही आगे बढ़े। तो इनकी मेहनत के लिए प्लीज ताली सब लोग के लिए। सही है। चलो केक काट लेंगे, भूख लग गई। हाँ चलिए लो लो लो, आओ लालू भाई आओ। चलो अमीर, अरे और रहमान भाई। हाँ चलो चलो, रहमान भाई, मंजिल भाई की भाईजान मंजिल भाई का ये जलाने का ये हाँ एक एक करके लो ना, वो भी लो, ये जलाना है, ये जलाना पड़ेगा। ये लगा तो सोहेल भाई की केक के उन्होंने उनसे सीखा भी है और उनको उनके लिए मेंटर है। सो आप प्लीज मंजिल भाई केक आप काटेंगे, मैं भी साथ में साथ में काटेंगे। मंजिल भाई ये मेरे मतलब दिल में बसे एक हकीकत, ये कोटा बकरों का शौक दिलाने वाले मंजिल भाई माशाल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कोटा का ही काम किया और आगे भी कोटा का ही काम करूंगा और लोगों तक मंजिल भाई का शौक पहुंचाऊंगा। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत बहुत अच्छा। बिस्मिल्लाह करो, बिस्मिल्लाह करके हाँ बराबर, बिस्मिल्लाह। मंजिल भाई, मंजिल भाई आपके लिए, ये आपके लिए। और मंजिल भाई आप मुंह मीठा पहले आप कर लो। लालू भाई मेरा हाथ से केक अच्छा खाता है। चलो भाई, चलो चलो। आप काटो। यहाँ तक मेरे को लाने वाले बस आप लोग ही है, बस इसके आगे भी मेरे को ऐसा ही साथ दो इंशाअल्लाह। कभी इंशाअल्लाह डिले मत होना, बस इंशाअल्लाह मुझे हिम्मत देना। बिस्मिल्लाह। हसीम भाई, किसान भाई, देवा भाई को मैं खाया मामो मेरे ससुरे बहुत साथ दिए पूरा।
ये मोहब्बत है। नहीं अभी नहीं, मैं काटूं। मैं MSQ ब्लॉग्स का काटू। बिस्मिल्लाह करो, काटो। डालो हाथ डालो यहाँ से। मेरा हाथ कोई मत काट दे। चाकू में धार मैं किसको खिलाऊं? टिश्यू का पैकेट। आइए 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 इकडे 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 दादा इकडे इकडे बाबा इकडे हे पकड अहमद भाई कापायचे ते कापायचे थांब जरा इकडे वो लालू भाई नीलाम कहाँ गया? नीलाम भाई इधर आओ। आसिम आसिम भाई को काटो, आसिम भाई को काटो, आसिम भाई को काटो। आसिम भाई को काट के इतने घाटे आसिम भाई को खिला रहे हैं। घाटे लो। भाई उधर देखो तो सही क्या कर रहे हो? आयुम भाई आसिम भाई को काटे, आसिम भाई खाओ। ओ शालू भाई आसिम भाई की पकड़ी, ओ आसिम भाई इधर करो। आसिम भाई की पकड़ी को एक मिनट बच्चा आसिम भाई चालू करो। अरे एक चाकू दो फैजान भाई। एक मिनट तो अच्छे बोल। समीर भाई मौजूद नहीं है इधर, तो समीर भाई का बिहाफ ऑफ समीर भाई हम लोग केक काट रहे हैं। एक बात बोलना चाहूंगा कि पहला वीडियो शायद आपका पहले समीर भाई के इस पे बना दो। जो शुरुआत ओके समीर भाई ने दिया, समीर भाई ने अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मेरे लिए हेल्प किए। वो आज है वो आज है नहीं, लेकिन उनकी खुशी हमारे साथ है, उनकी इजाजत है और सदर साहब के हाथों और सबके क्रीम है ना ऊपर। जैन भाई हाथ तो लगाओ। अरे क्या पहले जैन भाई खाएंगे। समीर भाई आपके केक से मुंह मीठा करते हुए आसिम भाई का भी। आसिम भाई का खाना नहीं खावे ना। आसिम भाई का भी मुंह मीठा करते हुए थोड़ा सा आसिम। सही है। रिजवान भाई का, लालू भाई, रिजवान भाई को भी खिलाए। हाँ लाओ लाओ। लालू भाई को थोड़ा सा दो ना, मैं ठीक खिलाता हूं। तुम खाओ ना। बहुत बहुत शुक्रिया भाई, जज़ाकल्लाह। आप हमारे बुजुर्ग हैं, आप बोलिए। नहीं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सो फैसल भाई कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, बुजुर्गों की दुआ है। सही है। पहले ही मुझे किसी ने बुजुर्ग बोल दिया है। रिजवान भाई ने अच्छा लक़ब दे दिया माशाल्लाह। सीनियर है ना भाई, क्या है? बहुत बुजुर्ग है। अरे नहीं बुजुर्ग नहीं, अपने भाई है। 48 की पैदाइश है। फैसल भाई जैसे एक अच्छा इनिशिएटिव लिए सोहेल भाई ने, अभी तक ट्रेडिंग ही कर रहे थे, जी आपको कैसा लगा एक ओवरऑल व्यू लोगों के लिए? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला कामयाब करे। अच्छा सेटअप बनाए हुए हैं इंशाल्लाह, और कामयाब होएंगे इंशाल्लाह और बड़ा करेंगे। वो है कि आदमी स्लो करते करते आया है एक प्लेटफॉर्म पे, तो आगे भी बढ़ेंगे इंशाल्लाह। आप क्योंकि माशाल्लाह ये काम कर अल्हम्दुलिल्लाह यू आर अ वेरी सक्सेसफुल फार्मर, क्या टिप देना चाहेंगे आप सोहेल भाई को? ऑलरेडी जो देना था मैंने कान में दे दिया। सबको नहीं तो थोड़ा लोगों के लिए भी थोड़ा सा बनता है देखो कि जो है उनको बोला स्लो स्टेप लेके चले तो बेहतर है, और अभी जो है स्लो वो भी वैसा ही समझदार है वैसा, और स्लो स्टेप ही ले रहे हैं, और इंशाल्लाह देखिए जब जगह बढ़ेगी की बात करें। लेकिन अभी तक तो जो है उन्होंने स्टेप लिए हुए, तो इसमें ऑलमोस्ट फार्म फुल भी है उनका। जिस तरीके के केज बने आपको कैसे लगे भाई? अपने कॉन्सेप्ट टाइप केज बने हुए हैं। सही है, बहुत अच्छे से बने हुए हैं। अच्छे से बने हुए हैं। लकड़ी का ये प्लेटफॉर्म है पूरा अंदर से, तो बहुत अच्छा है। लकड़ी रखना ज़रूरी है ताकि फिर वो बकरे के सींग के ऊपर डैमेजेस नहीं आते। सही है। नहीं माशाल्लाह, अच्छा लगा आपसे भी मिलकर, और काफ़ी लोग आए हैं यहाँ पर, और एक ये अच्छा लगता है देख के कि जो यूनिटी होती है ये चीज़ बहुत इम्पोर्टेंट है। मतलब सीख इंसान की कभी ख़त्म नहीं होती है, एक दूसरे से सीखे, जो भी जैसा बनाना चाहते हैं वैसा बनाए, और लोग आते हैं माशाल्लाह, उसके अंदर जो भी चीज़ें कम ज़्यादा रहती है वो बताते हैं। तो मैं तो यही बोलूँगा कि भाई जितना हो सकता है, और माशाल्लाह मैं कभी भी वीडियो बनाने आता हूँ तो बात होती है सोहेल भाई से, तो
अक्सर जिक्र होता है कि माशाल्लाह कुछ भी आपका नाम इसलिए ज़्यादातर आता है कि लोगों को सपोर्ट माशाल्लाह बहुत अच्छा करते हैं। हर एक को, हाँ, हर एक को। मैं भी बहुत जगह गया हूँ रिजवान भाई वीडियो बनाने, बोलते लोग कि कभी भी फ़ोन करते एनी टाइम सपोर्ट। अभी रात में 10 बजे के बाद मैं स्विच ऑफ कर देता हूँ। ऐसा अभी कर देते हो? एक्चुअली क्या है कि कंटिन्यू अपडेट नहीं दे सकता हूँ। हाँ। और फ़ोन चालू रहेगा तो किसी की एक्सपेक्टेशन रहती है कि भाई फ़ोन उठाए नहीं, और मैं सुबह से फार्म पे जाता हूँ, थक जाता हूँ, तो फिर रात में आने के बाद में थोड़ा फैमिली को टाइम देना जरूरी है। लास्ट 3 साल में मैंने बिल्कुल भी टाइम नहीं दिया था फैमिली को, तो फिर ये तो सबकी शिकायत है, घर में से निकालने के बाद नौबत आ गई थी। हाँ सही है। रिजवान भाई अपन तो एक नहीं संभाल पा रहे हैं, भाई तो माशाल्लाह। मालूम नहीं तुमको? नहीं। अरे बाप रे बाप, ये कब हुआ? अरे बहुत पहले हुआ। अच्छा, जान दो भाई। ठीक है भाई, इसी हैप्पी नोट पे खत्म करते हैं हम लोग तो ठीक है फिर। जज़ाकल्लाह, अल्लाह ताला कामयाब करे सोहेल भाई। आपसे मिलके हमेशा अच्छा लगता है, हाँ, और आज स्माइल आती है लोगों के चेहरे आज पे। कुछ ज्यादा अच्छा लगा। हाँ, आज तो मेरे को शौक लगा, अच्छा नहीं लगा। ठीक है भाई, चले जज़ाकल्लाह। तरफ से भी जी अल्हम्दुलिल्लाह, ये हमारी खुशनसीबी है कि टीम एमडी हमारे साथ में है और सारे हमजा भाई भी आए हुए हैं, हमजा भाई आ जाइए। अपने डॉक्टर साहब जाकिर भाई। हाँ, मोहम्मद भाई की कमी है, तबीयत नासाज थी, इसके लिए नहीं आए, फार्म पे भी नहीं आए, वरना तो यहाँ पे खुसूसन उन्होंने हमको प्रेशर किया कि भाई, और इन्होंने भी काफ़ी हम लोगों को 2-3 बार आके बुलाए थे। अल्लाह इनके इसमें बरकत है, बहुत अच्छा लगा माशाल्लाह, सेटअप बहुत अच्छा है, छोटे से इसमें बहुत अच्छा है। मैंने मतलब जो सेटअप बना है इतनी सी जगह में, बहुत अच्छा है, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा है और काफ़ी अच्छा। हाँ, मोहम्मद भाई भी इंशाल्लाह ताला आते हैं, लेकिन बस वो तबीयत नासाज है थोड़ा सा उनकी, तो वो हिसाब से नहीं है। आमीन। तो मुसैद भाई और क्या बोला? तुम्हारी का उनको दुआ में याद रखे, उनकी जल्दी तबीयत अच्छी हो जाए। नहीं, हम तो दुआ करते ही है भाई, अल्हम्दुलिल्लाह। सब्सक्राइबर सही है। अब मुसैद भाई क्या बोलना चाहोगे? भाई देखो, जैसे माशाल्लाह ये पहले से, वैसे तो सोहेल भाई पहले से ट्रेडिंग वगैरह काम कर रहे थे, अभी आहिस्ता आहिस्ता इन्होंने पलाई का सेटअप भी डाले यहाँ पर, और जो हिसाब से माशाल्लाह सेटअप देख रहे हैं, तो मैं आपके सब्सक्राइबर से इनसे गुजारिश करूँगा, जो इनसे लेते भी रहे, तो यहाँ पे पलाई पे रखो, यहाँ पे भी रिजल्ट देखो। क्या है, छोटे सेटअप में जरा ध्यान फोकस और अच्छा रहता है, बहुत अच्छा रहता है, बराबर से पर्टिकुलर हर चीज़ नज़र में रहती है, कहाँ है क्या। बड़े सेटअप में थोड़ा बहुत कहीं पे 19-20 होता है। माशाल्लाह बहुत अच्छा, अल्लाह बरकत दे, हम दुआ करेंगे इनके लिए। और अभी ट्रेडिंग के हिसाब से भी मैं देख रहा हूँ, शुरुआत में भी जो बकरे वगैरह हैं इनके पास माशाल्लाह क्वालिटी के अच्छे हैं, और वैसे मैं इनकी वीडियो भी आपके थ्रू देखते रहता था, सोहेल भाई की जो ट्रेडिंग के लिए जो लेके आते हैं, क्वालिटी में काम करते हैं, सही है, कुछ भी लाया कुछ भी बेच दिया। और खुसूसन जैसे हम लोग कोटा लवर्स हैं, एमडी के हिसाब से कोटा मशहूर है, सोहेल भाई भी कोटा पे उनका देखा हुआ है, पूरा ज़्यादातर फोकस कोटा पे ही है। हाँ, कोटा के बच्चे वगैरह 2-3 साल बकरे पले। अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह ये ट्रेडिंग तो करते थे, लेकिन पलाई वगैरह का एमडी पे भी रखते थे, जगह भी रखते थे पलाई, तभी काफ़ी साल इन्होंने सीखा है कि बकरे कैसे पहले सीखे। हाँ, 4 साल से आप जानते हो, तो माशाल्लाह काफ़ी सालों से ये सीखे हैं, करे हैं, और आज जाके माशाल्लाह आदमी ने डायरेक्ट शुरू करे, नॉलेज नहीं, फिर वो दूसरे की अमानत यहाँ रखना सब बहुत रिस्की हो जाता है। जो पहला जो भी रिस्क है इन्होंने अपना उठाया, हाँ, ट्रेडिंग करके भाई जो भी समझेंगे उसमें भी पलाई पे दूसरी जगह रख के देखेंगे क्या वेट गेन कर रहा है, क्या रिजल्ट आता है, कैसा रखना है कैसा नहीं रखना, उसके बाद इन्होंने शुरू किया है। अल्लाह ताला कामयाब करे इनको। या तो आपको अगर फार्म डालना है, सब चीज़ है, या कोई अच्छा साथ नहीं है, तो माशाल्लाह जैसे जाकिर भाई संभालते हैं एमडी, पूरा एमडी गोट फार्म, तो वैसा कोई बंदा आपके पास हो जो पूरा दिन फार्म पर रहे, बकरे को देख रेख करे, ट्रीटमेंट वगैरह हर एक चीज़, तो माशाल्लाह एक वैसा बंदा भी होना ज़रूरी है। आप खाली फार्म खोल लो अल्हम्दुलिल्लाह, वैसे भी, लेकिन फिर भी जाकिर भाई का भी नेचर वहाँ से ऐसा है कि कहीं से फार्म से फ़ोन भी आ जाए, इनको भी पता है कोई बकरे की बीमारी से क्या करना है। टीम एमडी के साथ कि मैं रात में 2 बजे भी फ़ोन लगाया जाकिर भाई को, हाँ, तुरंत क्या ट्रीटमेंट देना है, क्या करना है, हर चीज़ सीखा है, मतलब अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी बात है। शुरुआत से जुड़ा हूँ ना, अब तक कभी साथ नहीं छोड़े, और इंशाल्लाह रहेगा साथ, इंशाल्लाह अल्लाह कायम रखे। हाँ, अल्लाह जितने भी जो फूल अल्लाह ताला सबके इसमें बरकत दे, और काम अच्छा है, इसको अच्छे से करे तो इंशाल्लाह आगे तरक्की है। काफ़ी मतलब मेरे को लगता है 1-1.5 साल के बाद में मैं मोहम्मद भाई से मिलने गया, लेकिन मोहम्मद भाई ने चेहरे से पहचान ली, सोहेल भाई सिम्बा वाले, मतलब उनको याद का एक बकरा था सिम्बा। हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह। हमजा भाई आप नहीं बोलोगे तो कैसे चलेगा, कुछ ना कुछ तो बोलना पड़ेगा भाई, कुछ तो बोलना। मोहम्मद भाई तो बहुत बुलवाते हैं आपसे, सेटअप बहुत अच्छा बनाया है भाई अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, और उनको बोले इन्होंने कि भाई इन्होंने खुद ने बनाया है ये सब सेटअप। हाँ, ये खुद बनाए, ये बहुत बड़ी बात है। हाँ, तो माशाल्लाह बहुत अच्छा बनाया है, बहुत अच्छा बनाया अल्हम्दुलिल्लाह, और बकरे बिक्री भी अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे हैं, क्वालिटी में है, जो सेल करने है वो भी, और
कोटा भी 2-4 अच्छे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, पढ़ाई पे भी जो भी है। नहीं अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है ना। माशाल्लाह अच्छा लगा आप लोगों से मिलके। बहुत बहुत ठीक शुक्रिया। है आप लोगों ऐसे की ही मोहब्बत है। अल्हम्दुलिल्लाह हम सबकी मोहब्बत अल्लाह कायम रखे इस सब चीज़ों को। सही है। खूब बरकत दें इनके, इसमें हमारी दुआ ठीक है भाई। रिजवान में आप ऊंचाइयों पे जा रहे हो, हमको छोटे लोगों को भूलो मत। अरे मेरा भाई अपन आज भी उतने ही बड़े ठीक है भाई चलो जज़ाकल्लाह बहुत बहुत ठीक है चलिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम सोहेल भाई। तो माशाल्लाह जितना भी प्रोग्राम था सब चीज़ हो चुकी। अब एक छोटा सा आपके फार्म का जो इंट्रोडक्शन है इंशाल्लाह वो देंगे, क्या क्या आपने सेटअप किया है, कैसे है और क्या सिस्टम से काम आगे होने वाला है, ये कुछ हम बातें करेंगे। ठीक है असीम भाई कंटिन्यू करिए आप। जी ये जगह तो लोग जानते ही हैं, बहुत चेंजेस लाए आपने मेहनत करके इसका। अपने जॉब के अलावा भी आपने टाइम निकाल के पूरा अच्छे से किया आपने। कितने टोटल केजेस हैं आपके यहाँ? इसमें 27 केजेस है, 2 बाड़े हैं और मेढों के लिए एक अलग बाड़ा है, मेढों के लिए पूछे हैं। तो ये जर्नी में कहाँ से शुरू किया आसिम भाई, कैसा है कि बहुत हिम्मत किया था मैं, ये सब शौक थी। अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी लंबी जर्नी रही, आज आप लोग यही मकाम तक लेके आए। आसिम भाई मैं भी सोचता था कि मेरा क्यों ना हो, मेरा क्यों ना हो, मैं भी कुछ करूँ, कुछ भी बढ़ूँ, क्योंकि शौक इतना खून में बसा हुआ था कि कुछ करना है। तो बहुत बार टूटा भी, बहुत बार नुकसान भी खाया, लेकिन ऐसा नहीं सोचा कि आज गिरे तो कल उठेंगे नहीं। तो हिम्मत करते रहा, बस ये उम्मीद थी कि दिल को सुकून मिले। सही है। अल्लाह ताला की इबादत के बाद जो सुकून मिलता था मेरे को ये बकरों के साथ मिलता था। अल्हम्दुलिल्लाह ड्यूटी कवर करके जो थकान वकान सब ये जानवर मेरी निकाल देते थे। तो ये जर्नी समीर भाई से शुरुआत किए थे हम, और बाद में आप लोग भी साथ में पूरा साल आप साथ दिए अल्हम्दुलिल्लाह। जब जब मैंने बुलाया आप पूरा अपना काम छोड़ के मेरे लिए आए, वो मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। आसिम भाई, रिजवान भाई, समीर भाई, तो ये जर्नी वहीं से शुरू हुई थी और अल्हम्दुलिल्लाह आपके सामने ये आपकी दुआओं से और मेरे भाइयों के दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह। तो केजेस अभी कितने हैं आपके पास? 27 केजेस है। 27 केजेस है। उसमें 3 तरह के हम लोग केजेस बनाए हैं। अच्छा, एक वो जमीन वाला है, घास जैसे ये वाला है, हाँ, ये हाँ घास वाला है, ठीक है। इसमें एक आएगा पैलेट वाला आएगा, पैलेट पैलेट अभी आने हैं। हाँ हाँ। और एक आएगा ऊपर अपना जो हवा से ऊपर है। अच्छा ऊपर है। किसी को जमीन सूट होती है, किसी को घास सूट होती है, हाँ, किसी को हाँ। लकड़ी सूट होती है। तो जैसे हिसाब से जो कंफर्टेबल बकरा है, जिसको प्रॉपर उसको ऐसा लगे कि ये मेरे लिए घर सही है, तो उसके लिए वो जगह उसके सेट की जाएगी। और बाड़े कितने हैं अपने पास खस्सियों के? 2 बाड़े हैं बड़े। 2 बाड़े। तो आइए वॉकिंग करते करते कुछ बातें करेंगे, है ना, वो सही रहेगा। तो ये हम अब दिखा दिए, यहाँ पर ये बाड़े हैं पूरे, जो घास वाले बाड़े आपने बोले ये है। आइए अल्हम्दुलिल्लाह बकरे हैं माशाल्लाह देख सकते हैं। और ये जो है हमारे मुस्तफा भाई भी है। वालेकुम सलाम, खैरियत है भाई? हाँ तो हवाई वाला केज है, अच्छा, तो ये जगह छोड़ के नीचे जगह छोड़ के काफी स्पेशियस है अल्हम्दुलिल्लाह। एरिया कितना है? 5 बाई 4 5 बाई 4 का। अच्छा सफिशिएंट है, मतलब 100 किलो का बकरा भी डाले तो एकदम आराम से रहेगा। और ये एक अच्छी चीज़ है। रिजवान में हम लोग पानी का सिस्टम ऐसा रखे कि हर रोज बकरा केज से बाहर उतरेगा और बाहर आके पानी पिएगा। अच्छा बाहर तो पानी बकेट से पिलाएंगे? अंदर नहीं है। अच्छा। बकरा रोज बाहर आएगा, बकेट से पानी पिएगा, फिर अंदर जाएगा। फिर अंदर। उस टाइम बकरे को चेकिंग होएगा पूरा। सही है। हाँ 2 टाइम अगर जिसे पानी पिलाने का 2 टाइम चेकिंग हो जाएगा, वो अच्छा। स्ट्रिक्टली हाँ स्टाफ को बोला हुआ है कि पानी केज के अंदर नहीं पिलाना है, बकरे को बाहर निकाल के ही पिलाना है। सही है। तो हमारे चलिए। इधर एक ट्रे था, वो अभी हम लोग ओपनिंग के हिसाब से थोड़ा हटा दिया। हटा दिए तो वहाँ पानी पिएगा बकरा। ओके, तो यहाँ पे एक 6 केजेस है ना? ये ऊपर है, ज़मीन से ऊपर है कुछ, ठीक है। और आ जाइए माशाल्लाह, यहाँ पर भी टोटल 6 केजेस यहाँ पे भी है ना? जी जी। ओवर भी बेहतरीन। अच्छा कितने बाड़े फुल है अभी? जगह कितनी है अवेलेबल? अभी भी मेरे पास 30-35 जानवरों की जगह खाली है। ये 30 जानवर केज के? हाँ। केज और बाड़े पकड़ के। केज में अभी भी 15 केज है अपने पास। 15 केज अवेलेबल है। ओके इसमें चलिए। कुछ ऐसे बकरे भी रखे हैं जो अपने बाड़े में जाने वाले, टेम्पररी अपन आने के बाद सेपरेट रखे। तो प्राइस डिटेल जो है वो बाद में बात कर लेंगे, है ना? पहले दिखा देते हैं। और आसिम भाई आइए। हाँ एक बच्चों का बाड़ा भी है। पूछिए। तो यहाँ पर सब मेंढे हैं ना? जी जी मेंढे ये नए आए हुए अच्छा, हैं। नॉर्मली यहाँ पर छोटे बच्चे रहेंगे जी नॉर्मली इसमें छोटे बच्चे रहेंगे। या जो बच्चे एक साथ रह पाए वो रहेंगे? सही है। बच्चों का जैसा बड़े जानवरों में जल्दी सेट नहीं होते, तो फीडर भी वो उनके हाइट के हिसाब से लगाई हुई है, चीज़ है बच्चों के लिए, छोटे बच्चों के लिए। और सबसे इम्पोर्टेंट बात बता दूं कि ये पूरा आपके हाथ का काम है। अल्हम्दुलिल्लाह से हाँ। ये काफ़ी हम लोग थोड़ा थोड़ा करके किए। एक बार सोचे थे कि वर्कर लोगों को डालेंगे, वेल्डर फिटर डालेंगे, कारपेंटर डालेंगे, लेकिन नहीं, हिम्मत ये नहीं हुई कि जो करेंगे अपने हाथों से ही किए। बहुत अच्छा काम हुआ है। नहीं माशाल्लाह, मैं लास्ट शूट करने आया था तो भाई का काम चालू था। ये देखो मेरे और ये भाई साथ में, हाँ ये इन्होंने। और इस्लाम कारागिरी है और मैं बस अल्हम्दुलिल्लाह।
अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत मेहनत है भाई। बहुत मेहनत है। माशाल्लाह। और ये भी घास वाले हैं पूरे? मतलब अभी का मौसम ऐसा है ना, हाँ। तो हम लोग सोचे थोड़ा घास रखेंगे, लकड़ी भी हाँ। रखेंगे तो भी थोड़ा वो गीला कर देते पेशाब से, घास हाँ, में हाँ। थोड़ी गर्माइश मिलेगी और ये हर 1-2 दिन के बाद ये चेंज हो जाता है। चेंज हो जाएगा, ठीक है। ये पूरे केजेस हैं 27 ना? 27 केजेस है। माशाल्लाह। और ये हम लोग एक टाइम इनको फीड देते हैं बोबरे भाई की, इसमें 16 इंग्रेडिएंट। मुस्तफा भाई तो मुस्तफा भाई माशाल्लाह जुड़ चुके हैं हमारे साथ। असल में मुस्तफा भाई का जो फीड है, मिक्स फीड, ये सामने आया तो मुस्तफा भाई की याद आ गई। कैसे है रिजवान भाई? हाँ पहले मैं मक्का देता था, गेहूँ देता था, जौ देता था, अलग अलग चीज़ें देता था, लेकिन ये फीड जब लॉन्च हुई ना तो एक आइडिया आया कि इसको ट्राई करेंगे, इसको ट्राई करें। क्योंकि इसमें 16 चीज़ें हैं। हाँ खुद मैं एक छान के देखा हूँ 16 चीज़ें, और मेरे बकरों का अल्हम्दुलिल्लाह रिजल्ट बेहतरीन है, तो मैं सारी चीज़ें हटा दिया। एक टाइम में फीड दो, बाकी जो मर्जी चाहे खिलाओ, बकरों को रिजल्ट अल्हम्दुलिल्लाह मिल रहा है। मुस्तफा भाई थोड़ा सा बताना चाहोगे क्या क्या है, क्या क्या चीज़ है और कैसा रहेगा? टोटल 16 आइटम। सबसे पहले तो सोहेल भाई को बहुत बहुत मुबारक मैं फिर से एक बार देता हूँ, हाँ, हाँ। ऑन कैमरा में देता हूँ। एक होता है ना, जब बंदा फर्स्ट टाइम आता है तो जब बात करता है तो समझ में आता है कि बंदे को कितना नॉलेज है, कितना नहीं है। हाँ। और सोहेल भाई मैं समझता हूँ जब से मेरे पास आ रहे थे, इन्होंने पहले बात की थी, इन्होंने पहले इनके हिसाब से भी सब चीज़ें ट्राई की है, माशाल्लाह उनको उसमें भी अच्छा सब फिट मिला। बाकी उसके बाद जब अपना फिट बना तो मैंने उनको अपना फिट बनाया, तो ये बेस्ट चल रहा है। तो उन्होंने वो स्टार्ट किया, आज अल्हम्दुलिल्लाह कई टाइम से उनका वही चल रहा है, खाली हरी पत्ती अपना मिक्स फीड ही जाता है। अच्छी चीज़ क्या है ना कि अक्सर लोगों को क्या होता है कि भाई बकरे को मक्का कितना दूं, चना कितना दूं, ये कितना दूं, वो बहुत सवाल होते हैं। इसमें क्या है, आप मिक्स फीड लीजिए, बकरे के अंदर डालिए रखे बस। हाँ, वो 1 किलो उठाता है, 1.5 किलो आता है, वो बकरे के ऊपर है। और इंशाल्लाह रिजल्ट, और इसमें हर चीज़ है, ना इसमें हर चीज़ परफेक्ट डाली चीज़ है। है। मतलब ऐसा कोई चीज़ ऐसा नहीं कि बकरों को जुलाब में लेके आए। हाँ। मैं इस पे भी खुद एक दाना देखा कि इस पे भी खुद ये लोग बहुत रिसर्च करके रिसर्च चीज़ करके बनाए। चीज़ बनाए। ऐसा कोई भी नहीं कि सब चीज़ मिक्स कर लो। 3 बार उसको लैब टेस्टिंग हुआ पूरा, माशाल्लाह। एक एक चीज़ मतलब क्वांटिटी करते थे, फिर एक रेडी होता था, फिर वो लैब पे जाता था, फिर उसका रिजल्ट आता था कि नहीं बाबा इसमें प्रोटीन कम है, नहीं इसमें कैल्शियम कम है, इसमें ऑयल कंटेंट कम है, नहीं इसमें कुछ चीज़ बढ़ गई। हाँ। तो फिर वहाँ से फिर उन लोग और फिर उसको चीज़ को कम करके फिर वापस वो चीज़ को बढ़ा के करते तो ऐसा 3 बार जब फाइनल हुआ तो हमको जितना कैल्शियम चाहिए था, प्रोटीन चाहिए था, इसमें 22% कैल्शियम है, इसमें टोटल 16 आइटम है। आज कैसा है, लोग बोलते हैं हाँ ये फीड है, ये हम बोलते हैं 16 आइटम है, इसमें तुम्हारे को खा के बता दूंगा, हर चीज़ बता दूंगा। सही है, चलेगा भाई, बहुत अच्छा लगा, है ना, बहुत बहुत शुक्रिया। और किसी को अगर इसकी रिक्वायरमेंट हो तो बोबरे कैटल फीड भिवंडी में अवेलेबल है, या गूगल पे भी आप डालिए, शायद नंबर भी मिल जाएगा, या यूट्यूब पे भी डालेंगे तो वीडियोस मिल जाएगी, है ना। ठीक है भाई, शुक्रिया भाई, जज़ाकल्लाह। ठीक है, चलो। तो सोहेल भाई, अब जो है ये बड़े बाड़े हैं माशाल्लाह। कैसा लगा भाई, कैसा लगा? अच्छा डिजाइन किया रिजवान भाई। हाँ। और मैं इसमें के लिए शायद थोड़ा श्रेय मिल्की वे को जाएगा क्या? थोड़ा नहीं थोड़ा ज़्यादा जाएगा। क्यों मालूम क्या है, ऐसे हाँ। बाड़े मैंने पहली बार उनके ही देखे थे। हाँ कैसे रिजवान भाई, मैं काफ़ी टाइम दिया है मिल्की वे पे। हाँ, वो बंदे ऐसे है ना कि एक एक चीज़ बारीकी से बताते हैं। डॉक्टर शाकिर भाई, हाँ, वो जेंटलमैन आते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। उन्होंने मेरे को काफ़ी कुछ चीज़ें सिखाई है, और आए ले लो तो बात चल रही है जिनकी, हाँ वो आज के हमारे सामने अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। नहीं अच्छा, देखो ये एक चीज़ और मेरे को देखने मिली कि ताल्लुकात जो है ना भाई, ये माशाल्लाह अच्छा होना चाहिए, सही कहा। तो लोग अच्छे ही जुड़ते हैं। अच्छे लोगों की एंट्री भी अच्छे टाइम हाँ अल्हम्दुलिल्लाह। अभी बात आपकी चल रही थी, आसिम भाई बात छेड़े। चल रही थी, क्योंकि ये सब चीज़ें जो आपने सिखाया है ना, अल्हम्दुलिल्लाह, घास का, लकड़ियों का, पैलेट का, ये सब काफ़ी चीज़ें हमने आपसे सीखी है। हमने भी किसी से सीखी है। रिजवान भाई, आसिम भाई, ये लोग शुरू से काफी गाइडेंस सबका मिला लेकिन आसिम भाई कैसे अपन गए थे इनके इधर जी, तो मुलाकात तो पहले नहीं थी, लेकिन जिस टाइम से मैं जाने लगा ना, तो हर चीज़ बारीकी से बताने, मतलब बताने सब काम छोड़ के अपने साथ घूम रहे बंदे, तो अपने को लगता है ना कि कितना रिस्पेक्ट, तो इनसे अपने को क्या चीज़ें सीखनी है। तो ये सारी चीज़ें भी बहुत सारी इनका सपोर्ट है। ये है समीर भाई, अल्हम्दुलिल्लाह। सामिन भाई भी हमारे साथ है, वालेकुम सलाम। ऐसा ये इंडस्ट्री ही अपने को सब
साथ में मिलके साथ में रहेंगे, एक दूसरे को गाइड करेंगे ना, उसी में हम लोगों ने भी शुरू में बहुत सारी चीज़ें झेले, दुख झेले, लेकिन हम लोग नहीं चाहते कि कोई भी नए लोग आए वो अपने हाथ उस तरीके से जलाए जो शुरू में अंदर होता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमको भी अच्छे लोग मिले, हमको भी अच्छी गाइडेंस मिले, और हम लोग भी वही चाहते हैं कि जो भी हम लोग के साथ आए ये होना ही चाहिए, एक्चुअल में ये होना चाहिए। गाइडेंस देके इंशाल्लाह आगे करेंगे। माशाल्लाह बहुत अच्छा सेटअप है, मुबारक आपको इंशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्रिया। थोड़ा पलाई की डिटेल्स आप बता दो, अगर किसी को रखवाना है तो क्या है पलाई डिटेल्स, प्राइस वगैरह के रिलेटेड। आसिम भाई प्राइस कैसा है आसिम भाई, रिजवान भाई, ये अपन जो 35 किलो के नीचे जो बकरे हैं, हाँ, हाँ, ये लेवल के जो ये लेवल के बकरे हैं, जो भी है, तो अपन 2000 रुपये पलाई रखे उसकी नॉर्मली। ठीक है, 2000 नॉर्मली दो अंडू खस्सी कोई भी, अंडू खस्सी कोई भी। ठीक है। और जो 35 से 50 किलो के हैं उनको अपन 2500 रखे। अच्छा, ये फिक्स रहेगा, ये फिक्स है, फिक्स रहेगा। और 50 किलो के ऊपर में 100 किलो हो, 125 किलो, 3000 ही है। 3000 मतलब 3 स्लैब है, 3 स्लैब है देखा जाए तो, यानी 2000 से स्टार्टिंग लेके 3000 रुपये तक बकरी की जितनी खुराक है वो हिसाब से अपन चार्ज कर रहे हैं। और बकरियां रखोगे कि खाली बकरियां नहीं, अभी बकरे, जगह खाली नहीं। बकरे ही अब यहाँ पर खस्सी और अभी अंडू। देखो एक बकरी लाओ इनके बीच में, हाँ, तो वो पूरे गरम बकरों को होंगे। थोड़ा परेशान कर हाँ देती है। हाँ, नहीं सही है, ठीक है, चलेगा, ठीक है। माशाल्लाह यहाँ भी पूरा बड़े बकरों का पाड़ा ये है। अपना इंस्टाग्राम पे आईडी है, पूरा हाँ। साल भर ट्रेडिंग का काम चलता है कोटा बकरों में। हाँ। MSK गोट दैट्स सुहेल, तो इंशाल्लाह इसको भी फॉलो करो, इसमें आपको अपडेट मिलता अपडेट रहेगा। और मिलता आसिम भाई, रिजवान भाई चैनल पे तो आप हमेशा लाइव स्टॉक मिलते ही रहेगा इंशाल्लाह इंशाल्लाह। हम आपको अपडेट देते रहेंगे। और एड्रेस जो है, एड्रेस भी आप यहाँ से ले सकते हैं, और मेरे भाई MSQ वाले हैं, उन पे भी अपडेट आपको मिलते रहेगा इंशाल्लाह। ठीक है, तो अच्छा एक बार ये बता दीजिए कि जगह स्पेस कितनी है एक बाड़े में ये बकरों के लिए। अभी ये आसिम भाई, ये उधर रिजवान पे देखेंगे ना, ये अपने 10 जानवर अपन रखे इसमें। हाँ, ऐसे और कितने आएंगे? इसमें और 3-4 जानवर एडजस्ट हो Adjust हो सकते सकते हैं। मतलब जो जितने वो पल्ली पे बैठेंगे ना उतने ही जानवर, मतलब सफिशिएंट पलाई लोगे आप, Sufficient। ज़्यादा नहीं नहीं लेना ज़्यादा है। नहीं। ये टोटल अपने एरिया में 60 बकरों की जगह है। 60 बकरों की जगह। 60 बकरों चलेगा, ठीक है। बहुत हाँ, बहुत शुक्रिया भाई। है ना, वीडियो क्लोज करना है। बहुत बहुत जज़ाकल्लाह मुबारक। जज़ाकल्लाह खैर। आप लोग सब आए और मेरे सब भाई फार्म वाले आए मुझे इतनी इज्जत देने के लिए, और ये सब आप लोगों की मेहरबानी है कि ये सब हमसे जुड़े हुए हैं। ऐसा कुछ नहीं, नहीं, बस मेहनत करिए, अल्लाह देने वाला है, हम तो यही बोलते हैं। हम मेहनत करें, हमको अल्लाह दे रहा है, अल्लाह आप इज्जत मेहनत देने करो, वाला आपको है। अल्लाह देगा। हाँ भाई, आसिम भाई, अल्लाह इज्जत दे रहा है, माशाल्लाह इज्जत ही दे रहा है। जरिया इंसान बनता है, लेकिन बस और जरिया कुछ आप नहीं। लोगों को बनाया हाँ, है, बस, हमको पिलर आप खड़े हैं। मेरे जो मेन सपोर्टर है आप सभी लोग हैं। सही है, तो अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह आगे भी आप साथ देना इंशाल्लाह इंशाल्लाह। चलो, वालेकुम सलाम। तो माशाल्लाह जैन भाई भी साथ में ही है, और कुछ डिटेल और भी देनी थी, जैसे जो फार्म का पूरा एक माशाल्लाह चार्ट बनाया है उन्होंने कि कितने बकरे हैं, क्या सिस्टम है, माशाल्लाह पूरा एक चार्ट बनाया है। मैं लोगों को दिखा दूँ, कितने फिट है, कितने अनफिट है, कितने सेल के लिए है, वो भी बताओ। वो भी पूरा माशाल्लाह देख सकते हैं आप लोग कि पूरा चार्ट है MSK गोट का। माशाल्लाह अंडू बकरे, खस्सी बकरे, मेंढे फॉर सेल के लिए 11 है। हर चीज़ माशाल्लाह, ये सब चीज़ें होना बहुत ज़रूरी है। नया भी आया तो उसको पता चले हमारे फोर्स है या नहीं है। क्या बता रहे हो, बोलिए। ये देखो, ये अपना पूरा सेटअप टोटल बकरे है अपने अंडुल 40 है, टोटल बकरे 48 है। 48 है, ये इसमें 40 अंडुल है, 4 खस्सी है, 4 मेंढे है, हाँ। और इसमें टोटल में 11 फोर्स है। 11 फॉर सेल है। ये मेरे को, मैं मेरे स्टाफ को बोला कि रोज सुबह मेरे को इसका फोटो आना चाहिए, सही है, क्योंकि उसमें कितने फिट है, कितने अनफिट है, मेरे को उसमें से कितना कम हुआ, कितना बड़ा बीमारी बढ़ रही, बीमारी कम हो रही है, अपने पास फिट कितने हैं, अनफिट कितने हैं, टोटल सब बकरे फिट कितने चल रही है, सही है। मेरे को ये डेली का अपडेट चाहिए। ये ट्रांसपेरेंसी बोर्ड है अपना, सही है, कस्टमर भी आए, कोई भी आए तो अपन देख सकते हैं, मेंटेन करके रखना है इसको, जैसा भी रहे। डेली मेंटेन। सही है, पहले तो मेरे को ये बोर्ड से शुरुआत है अपनी, ये बोर्ड से ही शुरुआत है, और स्टार्ट में ही बोर्ड लग गया है, और देख सकते हैं पूरा जब वो फिट मेरे को अनफिट। इस पे मैं रेट पे देखूंगा 3 बकरे अपने अनफिट है, हाँ, तब मैं ये 3 बकरों का उस पे अपन ये करेंगे ये कि बात करेंगे। करेंगे क्या हुआ इस क्या पे, हुआ क्या इस पे। हुआ वो सब। सही है, और हर बकरों को हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह नाम दिए, तो वो नाम भी हम लोग ट्रे पे पेस्ट करेंगे इंशाल्लाह, इंशाल्लाह। है ना, चलेगा। जैन भाई, बकरे तो बहुत से, लेकिन ये एक बकरा पसंद आया था माशाल्लाह। मतलब टीम MD जो है बड़े बकरों के शौकीन है। ये बहुत अच्छा बकरा भी था मेरे हिसाब से। अभी ये थोड़ा रिवर्स हुआ है, हाँ। क्योंकि मौसम के हिसाब से हुआ होगा, क्योंकि ये बकरा 130 किलो पे था ये हम जब शूट करने आए थे तो मैं शायद शॉर्ट भी डाला था शायद से, शॉर्ट डाले थे, है ना, ये बकरे का शॉर्ट डाले थे। काफी शॉर्ट टाइम में, मतलब ईद के 3-4 दिन पहले आया, हाँ। और ये बहुत मतलब नाजुक से पला था जिसके घर में, तो इसे हाँ। होने के लिए टाइम लगा है। टाइम, अल्हम्दुलिल्लाह हाँ। अभी लाइन पे आ रहा है, धीरे धीरे। 8 किलो वजन उठाया, सही, तो इंशाल्लाह हो जाएगा। तो ये भी एक चीज़ समझने वाली बात रहती है कि अपन कहीं से बकरा लाते हैं जो फॉर सेल के लिए, अगर वो हाथ कैसा है,
कैसे पला है वो इम्पोर्टेंट करता है। ये बकरा अभी दिखाने का मकसद मतलब ये मेरे जो भाई है ना, ये सिर्फ बड़े बकरों के शौकीन है। हाँ तो इंशाल्लाह इसका हाथ लग गया तो अल्हम्दुलिल्लाह ये बकरे भी भाई ये बनने में हमारा इंशाल्लाह हाथ लग जाएगा, बाकी सेल में बिकने में जैन भाई का हाथ लगेगा इसको बनाना है और इंशाल्लाह। ये इंशाल्लाह। हाइट भी माशाल्लाह अच्छी है। अरे ये बकरा बहुत बड़ा है, बहुत जगह है, बहुत भाई। जब ये आया था 130 kg पे था, दूसरा भी है तो 100 किलो है। ये उतरा भी है तो 100 किलो है। तो एक चीज़ ये भी सीखने मिलती है कि जो बड़े बकरे होते हैं वो उतरते भी भाई बहुत जल्दी बहुत हैं, जल्दी और बहुत स्पीड उतरते हैं। और चढ़ते बहुत स्लो है। हाँ चढ़ते बहुत स्लो है। बाद में चढ़ाना उनको तो इसीलिए बड़े बकरों का प्राइस जो होता है वो अलग इसीलिए होता है कि इनको तैयार करने में बहुत मेहनत लगती है भाई। इसीलिए 100 किलो के बाद की एक अलग वैल्यू है, 110 के बाद की एक अलग वैल्यू है। जो लाखों की बात करते हैं 110 120 के आदमी, तो उसको उतना मनाते तो वो करते हैं। ये और माशाल्लाह ये बकरा अगर 80-90 किलो पे रहेगा तो नॉर्मल पैसों में है। नॉर्मल पैसों में आएगा इसको लेके जाएंगे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। आज ये बकरा शूट कर रहे हैं और लास्ट बोले बहुत लाड़ प्यार में पड़ा है तो माशाल्लाह लग रहा है जो हाँ, हाथ पे रुका हुआ है, इतना बड़ा बकरा तो लग रहा है बहुत लाड़ प्यार से पला है। बहुत बड़े फ्रेम का भाई, बहुत बड़े फ्रेम का। इतना बड़ा अगर आज कोटा रहे ना भाई तो उसकी कीमत खाली इतने ही साइज पे कुछ और रहेगी। हाँ और ये बकरा भी बेचना है सोहेल भाई को, तो किसी को हाँ चाहिए होगा कॉल करो। 42 की हाइट है, अभी 100 किलो पे है बकरा। बाकी जो भी डिटेल चाहिए सब सोहेल भाई दे देंगे। चलेगा माशाल्लाह। ठीक है भाई, ओके चलो शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।